की अपेक्षा भी इस समय काफ़ी कम पानी हो गया है। बाकी खूबसूरती तो वही है। जैसे करते हैं हम अपनी सुरक्षा, अब वैसे करेंगे जीवों की रक्षा। नाइस ब्लॉग। आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट में बता सकते हैं। हम पहुंच गए हैं सेखा झील के सबसे हाईएस्ट पॉइंट पे और यहाँ से इसका नज़ारा बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस नाइस ब्यूटी। Please subscribe my channel and like the video.